हे लेडीज, वेलकम बैक टू माय चैनल। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल स्टाइल द ड्रेस विद मी में। तो गाइज, आज के वीडियो में आपको सिंपल ब्लाउज के नेक पैटर्न्स देखने को मिल जाएंगे। इस वीडियो में आपको मोस्टली बोट नेक ब्लाउज के नेक पैटर्न्स देखने को मिलेंगे। तो सारे डिजाइन देखने के लिए वीडियो को लास्ट तक बिना स्किप किए देखिएगा। चैनल पर पहली बार आई हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। साइड में जो नोटिफिकेशन बेल है उसे भी ज़रूर से प्रेस कर लीजिएगा ताकि मैं जब भी कोई वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। गाइस, मेरे चैनल पर आपको काफ़ी सारे डिफरेंट ब्लाउज के पैटर्न्स लाइक सिंपल ब्लाउजेस, बोट नेक ब्लाउजेस, कॉटन ब्लाउजेस एंड आपको सारी ब्लाउज के कलर कॉम्बिनेशन आइडियाज़ काफ़ी सारी वीडियोस देखने को मिल जाएंगी। तो आप मेरे चैनल पर जाकर के चेक कर सकते हो। एंड अगर आपको कोई क्वेरीज है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे पूछ सकते हो। साथ ही नेक्स्ट वीडियो जिस भी टॉपिक पर देखना चाहते हो आप वो भी मुझे कमेंट करके बता सकते हो। सो आई होप कि ये वीडियो भी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाली है। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।